तो आप लोगों ने देखा अपना शेरा कितना पावरफुल बन गया है। दो स्पॉटलाइट्स एक्स्ट्रा मैंने उसको लगा दिए है, ऑलरेडी फॉग लाइट्स भी थे उस दिन, अपन ने फॉग लाइट होस्ट क्लिप पे लगाए थे तो मैंने वो चेंज करके फॉग माउंटिंग बार है उसके ऊपर मैंने लगा दिया हो। तो चलिए आपको दिखा देता हूँ मैंने कैसे किया हो। तो आप देख सकते हो ये स्पॉटलाइट्स है जो मैंने एक्स्ट्रा ऐड किया हो, ऑलरेडी ये अपने फॉग लाइट्स थे जो कि मैंने होस्ट क्लिप से निकाल के फॉग लाइट माउंटिंग बार पर लगा दिए। तो कैसे लगाए वो मैं आपको बताता हूँ। ये जो स्पॉटलाइट है, ये जो शॉक एब्जॉर्बर, फ्रंट शॉक एब्जॉर्बर का जो फॉर्क रहता है उसके आगे यहाँ पर दो बोल्ट रहते हैं, ये साइड में एक और वो साइड में एक। तो ये फॉग माउंटिंग बार मैंने उस पर लगा दिया हो और उसके ऊपर ये ऑल एक्सट्रीम U5 स्पॉटलाइट्स मैंने लगा दिया हो। और उस दिन आपने देखा होगा मेरे गए वीडियो में, ये जो लेग गार्ड है इस पर मैंने होस्ट क्लिप से ये फॉग लैम्प्स को लगाया था, लेकिन वो होस्ट क्लिप्स मुझे अच्छे नहीं लग रहे थे। तो मैंने क्या आइडिया किया, आप अगर पल्सर में देखोगे BS3 और BS4 में यहाँ पर दो माउंटिंग ब्रैकेट आते हैं लेग गार्ड के ठीक आगे, और उसके सामने की तरफ दो होल रहते हैं। तो मैंने ये फॉग लाइट माउंटिंग बार जो है वो किसी भी स्पेयर पार्ट के शॉप में आपको 150-200 रुपीज़ में मिल जाता है, तो इसको लेके मैंने यहाँ पर माउंट करा दिया, आप देख रहे हो। और इस फॉग लाइट को नीचे की तरफ मैंने माउंट कर दिया, यहाँ पे एक होल मार के थोड़ा बाहर आपको मारना पड़ेगा क्योंकि ये आप होल देख सकते हो थोड़ा अंदर की तरफ है, तो थोड़ा लेथ वाले के पास जाके आप बाहर यहाँ पे होल करवा के लेना। और इसमें भी थोड़ा आपको अल्ट्रेशन करना पड़ेगा, यहाँ पर ये जो होल है ये आप देख रहे हो मैंने रेक्टेंगल में कट करके लिया हो, यहाँ से लेके यहाँ तक फिर इतना डिस्टेंस तक का दोनों साइड में आपको रेक्टेंगल ऐसे स्लॉट करके लेने पड़ेंगे, और उसके बाद आप इसको लेफ्ट राइट एडजस्ट कर सकते हो और टाइट भी कर सकते हो। तो इस तरीके से मैंने फॉग लाइट्स और स्पॉट्स लाइट अपने शेरा पर माउंट कर दिए। चलिए अब मैं आपको सारे लाइट्स ऑन करके बताता हूँ। अली भाई शुरू हो जाओ, ये पायलट लैंप्स, हेडलाइट, फॉग लाइट्स ऑफ करके फिर ऑन करो, ये अपर और ये फ्लैशर। अली भाई अपने नए मोबाइल में बिजी है। क्या पावरफुल दिख रहा है यार अपना शेर।